Hello and welcome to MFC Group in World. So today we are going to discuss about B letter phonic sound. तो B letter का phonic sound डबल नहीं होता है, कोई और उच्चारण नहीं होता है. इसका phonic sound ब, हिंदी में जो हम पढ़ते हैं ब, B से ब ही होता है. नेक्स्ट आते हैं हम सी पे. ए का हम प्रीवियस वीडियो में देख चुके हैं. अगर आपने नहीं देखा तो आप MFC Group in World चैनल पे जाके देख सकते हैं. एंड सी लेटर से जैसे हम स्टूडेंट्स जैसे दो तरीके से फोनिक साउंड्स आते हैं, जैसे कि फर्स्ट इज क एंड सेकेंड वन इज स. तो स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते हैं कि कब हम क पढ़ें एंड कब हम स पढ़ें, ये कंफ्यूजन होता है. तो जैसे कि एग्जांपल्स के थ्रू मैं समझाती हूँ. जैसे कि कोई भी शब्द है लाइक कंट्रोल, लाइक कॉलेज, ओके. सो एंड स कब पढ़ते हैं? EINY. दिस इज द रूल. ये मैंने वर्ड्स में सर्च किया तो मुझे आइडिया लगा कि जब भी सी के बाद से ई हो या आई हो या वाई हो तो उस शब्द को हम क्या पढ़ेंगे? स से प्रोनाउंसिएट उच्चारण करना स्टार्ट करेंगे. एग्जाम्पल्स लाइक सिटी, सर्कल, लाइक सिलेंडर, लाइक प्राइज. यू कैन सी आई के सी के बाद आई आ रहा है, सी के बाद आई आ रहा है, देन सी के बाद वाई आ रहा है, देन प्राइज, प्राइज है ना, तो सी के बाद ई आ रहा है. तो हम देखा कि सी के बाद अगर ई आई या वाई आता है तो उसको हम स पढ़ेंगे. एंड अगर इनके अलावा जो भी A to Z लेटर्स होते हैं तो उनको हम क पढ़ेंगे. ठीक है, ओके, दैट्स ऑल.